हेलो एवरीवन, आई होप कि आप सब में तो बढ़िया होंगे और बढ़िया गाइस। चलिए शुरू करते हैं आज के इस नए वीडियो को, जिसमें मैं आज आपको बताने वाला हूँ इंजन बजाज पल्सर NS200 की इंजन की नॉइज़ के बारे में। जो कि इसमें एक कॉमन प्रॉब्लम है जो कि इसमें आती है, टैपेट की या टाइमिंग चेन की प्रॉब्लम। नॉइज़ उसको आप कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, टाइमिंग चेन की नॉइज़ है या अपनी टैपेट की नॉइज़ है। तो मैं आपको इसमें बताता हूँ कि इसमें टाइमिंग चेन की नॉइज़ जो है, टाइमिंग चेन इस तरफ लोकेटेड है आपकी राइट साइड में। यहाँ पे अपनी टाइमिंग चेन होती है। इसका टेंशनर ये रहा, अगर टेंशनर ख़राब होगा तब भी टाइमिंग चेन की आवाज़ आएगी। तो इसमें अभी टाइमिंग चेन या की आवाज़ आ रही है, तो मैं आपको सुनाता हूँ उसकी आवाज़ कैसी होती है। तो मैं सबसे पहले इसको स्टार्ट करते हैं। ये स्टार्ट हो गई अपनी बाइक, आवाज़ सुन सकते हो। बिल्कुल बिल्कुल। अगर आपको आवाज़ आइडेंटिफाई करनी है किस चीज़ की आवाज़ है, तो सबसे पहले आपको स्टार्ट करने के बाद साइलेंसर के मुंह को बंद कर देना है, जिससे आपको आवाज़ मालूम पड़ जाएगी कहाँ की है। तो स्टार्ट कर दिया मैंने, ये आवाज़ आप सुन सकते हैं। ये टाइमिंग चेन की आवाज़ है, जो कि मुझे आपकी अगर बाइक में ऐसी आवाज़ आती है तो समझ जाएं कि आपकी टाइमिंग चेन की आवाज़ है। टाइमिंग चेन या तो ख़राब हो चुकी है या तो टेंशनर आपकी गाड़ी का ख़राब है। अगर गर्म होने पे ज़्यादा आ रही है और ऊपर से आती है टिक टिक के साउंड, तो समझ लिए आपके टैपेट लूज़ हैं, उसको टाइट करा दें। फिर उसके बाद सबसे बढ़िया भाई, इस सेगमेंट में इससे अच्छी बाइक कोई नहीं है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दें। तो मिलते हैं किसी नई बढ़िया वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।